तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो है आप अपना जो मोबाइल है उसे यूज़ करके कैसे आप जो है वीडियो की वेव को कैसे कैप्चर कर सकते हो, यानी कि वीडियो की जो साउंड होती है उसे आप कैसे कैप्चर कर सकते हो। जैसे आपकी जो लैपटॉप हो या पीसी में आप यूज़ करते हो ऑडासिटी, जो कि कैप्चर करने के लिए वीडियो की साउंड यानी कि वेव को कैप्चर करने के लिए यूज़ करते हो, यानी कि क्वालिटी साउंड पाने के लिए यूज़ करते हो, यानी कि विदाउट नॉइज़ की साउंड पाने के लिए आप यूज़ करते हो। तो जो है आप अपना जो मोबाइल यूज़ करके कैसे उसी तरह का एक प्योर साउंड आप कैसे गेन कर सकते हो, यानी कि कैप्चर कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, आपको कुछ नहीं करना है, बहुत ही एक छोटा सा प्रोसेस को कंप्लीट करना है। उसके बाद आपको बहुत ही ज़्यादा क्वालिटी की साउंड मिल जाएगी, बहुत ही आसान सा काम भी हो जाएगी आपका। तो फ्रेंड्स, उस सॉफ्टवेयर का नाम है पैरॉट, जिसका इंटरफेस बहुत ही ज़्यादा सिंपल सा है और आप इसे यूज भी कर सकते हैं पूरी तरह से आसानी से। हालांकि ये दो वर्जन पे मिलता है, यानी कि ये अभी जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये एक फ्री वर्जन है। अगर आप चाहो तो प्रो वर्जन भी आप खरीद सकते हो। यहाँ पे आप दिखा दूँ आपको, जो ये जो आपको मिलने वाला है ये चाहते हो बाय करना, आप यहाँ पे बाय भी कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो प्राइस भी यहाँ पे लिखा हुआ है। तो सिंपली उसका काम कैसे आपको करना है मैं आपको दिखा दूँ। अभी यहाँ पे जो आपको मिल रहा है उसका जो आप इंटरफेस बहुत ही ज़्यादा सिंपल सा है। आपको कुछ भी नहीं करना है, बस उसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो क्लिक कर देने के बाद ये अपने आप यहाँ पे देख सकते हैं वेब जो रिकॉर्डिंग होने लगी है। तो आपको सिंपली यहाँ पे स्टॉप का बटन मिल जाएगी, स्टॉप भी आप कर सकते हो। तो इस तरह का काम भी आप कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, आप इस तरह से आपका जो वेब है उसे रिकॉर्डिंग कर सकते हो। और जो है यहाँ पे रिकॉर्डिंग करने के बाद स्टॉप के ऊपर अगर क्लिक करते हो तो ये आपका जो यानी कि रिकॉर्डिंग है वो स्टॉप हो जाएगा, यानी कि फिनिश हो जाएगा। तो उसके बाद यहाँ पे अगर आप ठीक का ये जो मार्क है उसके ऊपर अगर क्लिक करते हो तो आप ये सेव हो जाएगा, यानी कि आपकी फाइल में जाके सेव हो जाएगा। और एक बात मैं बता दूं, यहाँ पे आप अगर आप टाइटल कुछ लिखना चाहते हो, यानी कि जो वेब आपने क्रिएट की है यानी कि रिकॉर्डिंग की है उसका जो नाम देना चाहते हो तो यहाँ पे नाम भी दे सकते हो। उसके बाद यहाँ पे प्ले का बटन सिंपली मिल जाएगा और शेयर का बटन भी मिल जाएगी। तो और एक बात मैं बता दूं, अगर आप चाहते हो कि गूगल ड्राइव पर से यानी कि इसे स्टोर करके रखना, तो यहाँ पे अभी आपको ऑप्शन मिल जाती है गूगल ड्राइव पर स्टोर करके रखना। उसके बाद में यहाँ पे दिखा दूं आपको, यहाँ पे म्यूजिक यानी कि यहाँ पे जो म्यूजिक का सिंबल है उसके अंदर आपको मिल जाती है जो रिकॉर्डिंग, जितना भी रिकॉर्डिंग आपने की है उसका जो यानी कि सारा रिकॉर्ड यहाँ पे मिल जाती है। आपको कौन सी तारीख को की है यहाँ पे आपको भी मिल जाएगी। यानी कि मैं ये 29 तारीख को किया था, तो ये दोनों तो ये स्टोर होके अभी तक है। और एक बात मैं बता दूं आपको, जो है अगर आप शेयर करना चाहते हो तो आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करके रखना पड़ेगा और उसके बाद ये जो तीन डॉट वाला ऊपर का जो थ्री डॉट वाला आइकन से उसके ऊपर क्लिक करने पर ये जो शेयर के बटन आएगी ना, यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्लूटूथ शेयर इट, व्हाट्सअप, गूगल ड्राइव हो सके, मेल हो सके, जो भी बहुत सारे यहाँ पे आपको दिया गया है ऑप्शन। आप कोई से भी आपको शेयर कर सकते हो आप। और एक बात मैं बता दूं आपको, ये जो पेड वर्जन अगर आप इसे खरीद लेते हो तो आपको बहुत ही ज़्यादा यूनिक साउंड, वॉइस की क्वालिटी भी आपको मिल जाएगी। उसके साथ आपको शेयर करने की और ज़्यादा ऑप्शन भी मिल जाएगी। यानी कि ये हालांकि अभी फ्री वर्जन है, तो अगर आप इसे प्रो करना चाहते हो यानी कि बहुत ज़्यादा क्वालिटी साउंड चाहते हो तो आप इसे बाय भी कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये था एक छोटा सा वीडियो था। आई होप कि वीडियो आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी और ये हेल्पफुल भी है। तो आपको क्या करना है कि वीडियो को ज़रूर शेयर कर देना है और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर देना है, क्योंकि मैं इस तरह का इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल वीडियो हर रोज़ एक लाता रहता हूँ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ इस तरह का इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल वीडियो के साथ। तब तक के लिए आपका ख्याल जरूर रखिएगा।